दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद सियासी भूचाल लगातार थमने का नाम नहीं ले रहा। इसी बीच विपक्षी दलों की एकजुटता देखने को मिली। जब ईडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया, उसके बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट का भरमार आपको देखने को मिलेगा, जहां पर सभी विपक्षी दलों ने ईडी की निंदा की है और केंद्र सरकार पर केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का बड़ा आरोप लगाया है। सोशल मीडिया पर पोस्ट करके अपने अपने विचार लिखे हैं। लोकतंत्र की हत्या का और केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग का ये बड़ा आरोप विपक्षी दलों की ओर से लगाया गया है और ईडी की गिरफ्तारी के बाद विपक्षी दलों की ये एकजुटता देखने को मिली।